हे व्हाट्सअप गाइस, क्या हाल चाल सबका। बैठे बैठे पिछड़े में तो दर्द हो गया। आज खड़े होकर ऐसे वीडियो बनाएंगे। एंड आज का जो वीडियो का टॉपिक है, आप सभी का जो कमेंट आया हुआ है उन सभी का रिप्लाई जितना हो सके उतना मैं रिप्लाई देने की कोशिश करूँगा। एंड सबसे पहले तो मैं आप लोग के साथ जो बात करनी है वो है हैप्पी इंडिपेंडेंस डे। आप सभी मज़ा कीजिए इस दिन को, पिछला वाला दिन। जो भी हो, बात ऐसी है कि जो प्रॉब्लम हो रही है, आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट कर रहे हैं। साउंड का जो प्रॉब्लम हो रही है एंड रोटेशन का जो प्रॉब्लम हो रही है, या रोटेशन एंड साउंड का सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही है। इसी वाली वीडियो में सब कुछ शेयर करने वाला हूँ आप सभी के साथ। एंड एक बंदे ने कमेंट किया था LG के लिए, एंड उनका भी मैं रिप्लाई दे दूंगा आज किस तरीके से ठीक करना है उस प्रॉब्लम को। एंड गाइस, बैकग्राउंड से आवाज़ आ सकती है, सो इसके लिए माफ़ी चाहता हूँ। आपके साथ है रीजो, आप देख रहे थे क्या। सो लेट्स स्टार्ट। एंड सबसे पहले तो मैं बात करना चाहता हूँ जो रेडमी का जो प्रॉब्लम आ रहा था साउंड का, उसी के बारे में। भाई वो जो वीडियो था बहुत दिन पहले बनाया हुआ था। एंड उस वाली वीडियो पे जो भी लोग बैड कमेंट कर रहे हैं, वीडियो गलत है, फेक है, पूरा का पूरा ऐसा जो भी कह रहे, गाली वगैरह दे रहे हैं, सो उनको मैं कहना चाहती हूँ आप लोग ज़रा पूरा उस वीडियो को देख लीजिए। मैंने उस वीडियो से कहा था इस नंबर को डायल कीजिए। डायल करने के बाद अगर आपको लगता है आपके स्पीकर में थोड़ा सा प्रॉब्लम है या फिर आपको डाउट है, सो आप उस नंबर को डायल करके आप चेक कर पाएंगे अपने मोबाइल का स्पीकर सही है या ख़राब हो चुका है या बह गया है। सो ये आप चेक कर पाएंगे उस तरीके से। मैंने ये नहीं कहा था उस नंबर को डायल करने के बाद प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। मैंने आप सभी तक कहा था उससे आप चेक कर पाएंगे। एंड अगर आपको लगता है सही नहीं है तो आप सर्विस सेंटर विजिट करना चाहिए। मैंने ये भी कहा था। मैं उनको कहना चाहता हूँ प्लीज़ आखिर तक वीडियो देख लीजिए मैंने क्या से क्या कहा था। नेक्स्ट जो आता है वो होता है रोटेशन का। ज़्यादा से ज़्यादा Redmi Note 8 का प्रॉब्लम हो रही है। Redmi Note 8 से सबसे ज़्यादा मतलब कमेंट आया है इस पे काम नहीं कर रहा है, रोटेशन बंद हो गया, ऐसा कुछ भी। तो मैं उनको कहना चाहता हूँ अपने मोबाइल को पहले रीस्टार्ट कर लो। रीस्टार्ट करने के बाद जो मोबाइल का जो रोटेट ऑफ ऑन जो होता है ऑप्शन, उस ऑप्शन को आप 5 से 6 बार दबाओ। देखो आई थिंक इसके बाद हो जाएगी। और हो सके तो आपका जो बैकग्राउंड का जो एप्लीकेशन चल रहा था उस सभी एप्लीकेशन को बंद कर दीजिए, रिसेंट एप्लीकेशन को। एंड इससे भी अगर नहीं हुआ तो आप प्लीज़ MIUI 11 पे अपडेट कर लीजिए अपने मोबाइल को, इससे प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है। एंड जो सब कमेंट जो आ रहा है उनका मैं अभी रिप्लाई देना। तो यहाँ पे एक कमेंट आया है मोहिन बोरा का। उसने कहा था भाई जो मैंने जो आप लोगों के साथ जो शेयर किया था जो लाइटिंग का डिस्प्ले के ऊपर जो लाइटिंग का, वो कह रहा है वो काम नहीं कर रहा है, वो सेम प्रोसेस फॉलो किया है एंड वो वर्क नहीं कर रहा है। मैं उनको कहना चाहता हूँ कभी कभार ये काम करते, मतलब फर्स्ट टाइम आप जब सेटअप उसे करने वाली है उस टाइम काम नहीं करता है। मेरे साथ भी ये हुआ है, मैं आपके साथ ये शेयर करूँ। जस्ट जब आप सेटअप कर रहे हैं उस टाइम ये काम नहीं कर रहा है, आप एक बार काम कीजिए। आप अपने जो मोबाइल का जो ऑल क्या कहते हैं रिसेंट एप्लीकेशन सबको क्लोज कीजिए। क्लोज करने के बाद फिर से उस एप्लीकेशन को ओपन कीजिए, एज ऑफ ऑलवेज ऐसा कुछ। हाँ, तो उस एप्लीकेशन को ओपन कीजिए एंड ओपन करने के बाद फिर से एक बार सेट जो अलाउ जो परमिशन मांग रहा है आपसे वो सब देने के बाद फिर से एक बार देखिए क्या आता है। एंड बढ़ते नेक्स्ट कमेंट की तरफ। Redmi का साउंड का ऊपर जो मैंने वीडियो बनाया था उसके ऊपर एक कमेंट आया है, अंकित नाम का एक बंदे ने किया था। उसने सही किया था, उस नंबर से टेस्ट किया जाता है। उसने कहा था सॉल्यूशन बताओ। सॉल्यूशन ये है, मैंने तो आपसे कह दिया है, आप एक बार हो सके तो काम कीजिए, अपने मोबाइल को अपडेट कर लीजिए। एंड अपडेट होने के बाद भी अगर सही नहीं हुआ तो सर्विस सेंटर विजिट कर लीजिए प्लीज़। एक कमेंट आया था जो Realme का जो स्मार्ट टीवी है उसके ऊपर क्या था, चंदन कुमार कह रहे थे बिजली मतलब ऑफ होने के कोई शो चलते चलते अगर ऑफ हो जाए
तो क्या वो शो फिर से वैसे चालू होता है? मैं उनको कहना चाहता हूँ बिल्कुल नहीं होता है। मगर आप अगर उस वाली जो देख रहे हैं उस वाली शो को अगर आप पॉज कर देंगे एंड ऑफ कर देंगे, उसके बाद ही वहाँ से स्टार्ट हो सकता है। बट अगर चलते चलते टीवी अगर ऑफ हो गया है तो वहाँ से नहीं स्टार्ट होती है, ठीक है। एंड उनका और एक कमेंट आया था DTH कनेक्ट करके देखो। भाई बात ऐसी है कि हमारे घर में DTH नहीं है, सो इसीलिए आपका कमेंट का रिप्लाई मैं पहले ही देना चाहता था, बट मैंने सोचा आपसे खुद से आपको ये रिप्लाई दे दूँ वीडियो के ज़रिए। तो DTH हमारे घर में नहीं है, सो मैं इसके लिए माफ़ी चाहता हूँ। एंड सबसे आखिर में जो कमेंट आया था LG के बारे में, उसके बारे में आप बात कर लेते हैं। भाई ने कहा था ऑटोमेटिक मोबाइल का जो मोबाइल हिलाने के बाद ही मोबाइल का लाइट ऑटोमेटिक ऑन हो जाता है। सो मैं उनको कहना चाहता हूँ आपने सेटिंग पे जाइए, सेटिंग पे जाने के बाद देखिए डिस्प्ले का जो ऑप्शन है वहाँ पे क्लिक करने के बाद एडवांस पे जो आता है ऑप्शन उस पर क्लिक कीजिए। एंड करने के बाद आप नीचे स्क्रॉल करते जाइए, नीचे स्क्रॉल करते जाने के बाद लेफ्ट टू वेक नाम का एक ऑप्शन होता है, उसको आप एनेबल कर दीजिए। उसके बाद देखिए मतलब उसको एनेबल करने से मोबाइल जो हिलाने के बाद स्क्रीन ऑन हो जाता है, अनलॉक हो जाता है, उसको आप ऑफ कर दीजिए, डिसेबल कर दीजिए। देखिए उसके बाद ये प्रॉब्लम नहीं होगी, ये प्रॉब्लम नहीं है, ये फीचर है मोबाइल का, ठीक है। उसके बाद वो ठीक हो जाएगी। सबसे पहले मैं ये बात बोलना चाहता हूँ, मतलब जानना चाहता हूँ आप सभी के ये राय जानना चाहता हूँ मैं, आप लोग क्या चाहते हैं। मतलब मैं सोच रहा था जो टेक का जो अपडेट आता है, सोचिए टेलीग्राम में नया वीडियो कॉल का अपडेट ऐसा कुछ आया है, सो ये सब चेक करेंगे, ये सब जानेंगे इसके बारे में और भी विस्तार, मतलब क्या कहते हैं, और भी जानने की कोशिश करेंगे। अगर ये सब वीडियो बनाए तो कैसे होगी, मतलब आप सब ऐसी वीडियो अगर चाहते हैं तो प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में हाँ ना जो भी चाहो वो सब बता दो, ठीक है। अगर तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, और जिसको भी जो भी जानना है प्रॉब्लम है वो कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए, और सब्सक्राइब करना ना भूलें और शेयर कीजिए प्लीज़। जय हिंद, वंदे मातरम।